सर ये क्या बना रहे हैं आप? ये है जी मुलेठी का पाउडर और ये है त्रिकटु का पाउडर और इन दोनों को मैंने बराबर मात्रा में इस कप में डाला है। अब इसमें मैं डाल रहा हूँ हनी और हनी की मात्रा इतनी कि ये च्यवनप्राश के जैसा पेस्ट बन जाए। इसको आधा से 1 चम्मच अपनी बॉडी की क्षमता के अनुसार गुनगुने पानी के साथ धीरे धीरे स्वालो करना है। थोड़ा थोड़ा बाइट लेना, साथ में गुनगुना पानी पीना है। अगर हर्बल टी मिल जाए तो पानी की बजाय हर्बल टी के साथ लीजिए। आपकी खांसी कितनी भी गंदी हो, सूखी हो, गीली हो, बलगम वाली हो, अस्थमा वाली हो, चाहे कैंसर वाली हो, आपको बिल्कुल आराम मिलेगा। थैंक यू। जीना सीखो हिम्स ने अब तक 10 लाख से अधिक मरीजों को उनकी बीमारी को रिवर्स करने में मदद की है। अगर आप या आपका कोई अपना किसी भी बीमारी से परेशान है तो स्क्रीन पर दिए नंबर पर कॉल करें और आज ही अपनी डिजीज रिवर्सल जर्नी शुरू करें।